एक जंगल में एक नीला मोर और एक गुलाबी मोर रहते थे। नीला मोर अपनी सुंदरता पर घमंड करता था, जबकि गुलाबी मोर सभी से प्यार से बात करता था। एक दिन जंगल में पानी की कमी हो गई। सभी जानवर परेशान हो गए। गुलाबी मोर ने सबको साथ मिलकर पानी ढूंढने के लिए कहा। नीला मोर ने भी मदद की। जल्द ही जंगल फिर हरा भरा हो गया। नीले मोर को समझ आ गया कि अच्छा दिल सुंदर पंखों से ज्यादा कीमती होता है। सीख: घमंड नहीं, सहयोग और विनम्रता ही सच्ची सुंदरता है।